नमस्कार, मैं हूँ ज्योति। नई दिशा में आपका स्वागत है। हम यहाँ आपकी छोटी-छोटी समस्याओं को दूर करने की कोशिश करते हैं, साथ में ईश्वर और भक्ति से जुड़ी बातें और अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ। दोस्तों, आप जानते हैं कि होली का त्यौहार बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक माना जाता है। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि होली का त्यौहार मनाया क्यों जाता है? इसके पीछे इसकी पौराणिक कथा क्या है? हर त्यौहार के पीछे कोई ना कोई पौराणिक कथा जरूर होती है। तो चलिए हम जानते हैं आज की होली की पौराणिक कथा किस प्रकार है। तो इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। प्राचीन काल में हिरण्यकश्यप नाम का एक राक्षस था जो बड़ा ही अत्याचारी था। उसने तपस्या करके ब्रह्मा जी से वरदान प्राप्त किया था कि उसकी मृत्यु न दिन में न रात में, न कोई देवी देवता मनुष्य घर में बाहर कहीं पर भी, न अस्त्र से न शस्त्र से उसकी मृत्यु किसी भी चीज़ के द्वारा नहीं हो सकती। और इसीलिए इस बात का उसे अभिमान हो गया था और वह अपने आप को विष्णु के समान देवता समझने लगा। और वह यही चाहता था कि जिस प्रकार से विष्णु भगवान की पूजा की जाती है उसी प्रकार से सभी लोग उसकी पूजा करें। और वह एक अहंकारी हो गया था। लेकिन कुछ समय पश्चात हिरण्यकश्यप को एक पुत्र हुआ जिसका नाम प्रहलाद रखा गया। प्रहलाद विष्णु भगवान का परम भक्त था और वह अपने पिता को भगवान नहीं मानता था और वह विष्णु भगवान की पूजा करता था। इससे क्रोध में आकर हिरण्यकश्यप ने अपने ही पुत्र को मारने की योजना बनाई। उसने कई प्रकार की योजनाएं बनाई लेकिन सारी योजनाएं उसकी विफल हो गई। फिर उसने अपनी बहन होलिका के साथ मिलकर एक योजना बनाई। होलिका के पास एक ऐसी चादर थी जिसे उसे वरदान प्राप्त था कि अगर वह उस चादर को ओढ़ेगी तो कोई भी किसी भी प्रकार की अग्नि उसे छू नहीं पाएगी। और इसीलिए उन दोनों ने यह योजना बनाई कि एक चिता पर वह प्रहलाद को अपनी गोद में लेकर बैठेगी। और जब वह प्रहलाद को अपनी गोद में लेकर चिता पर बैठती है तो विष्णु भगवान की कृपा से वह चादर उड़कर प्रहलाद के ऊपर आ जाती है और प्रहलाद की जान बच जाती है और होलिका उसी आग में जल जाती है। तो इस प्रकार हमें यह सीख मिलती है कि बुराई पर अच्छाई की जीत होती है। और आप लोगों को ये कहानी कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, आप सभी को होली की बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। हैप्पी होली। थैंक यू।